Otherwise, there are different types of taans in between bits. So these are 3-4 times. Now you will have the bhajan badal jata. This is bal. Now this is three swaras, six swaras, four swaras. So that if you know the thing, then you can have it more, that means more precisely. That means first I have taken step by step, then sapat tan, then I can mix anything. This is the improvisation. Otherwise, if I say these are alankars. We call them alankars, which we practice it. This is karn. That means touch of the other sur. So everything is mixed together and then put up. Just as we prepare any recipe, there are all ingredients, but it has to be a separate something. That is the raag. That is the khyal, not raag. That is the khyal of that means. And that is khyal means imagination. In Hindi or Urdu, it is a khyal, what I am thinking of it. So what I am thinking of the raag, I'll present. She is thinking something differently, she will. That is the. I think. any questions? Yes. Anything? Just as he asked me. What's the exact raag? No, raag is the basic compositions of swaras, and the khyal. You see, in raag we can have khyal or thumri. In a raag like tilang, that means khyal is a format of the composition, with woven with the taal and all the other ingredients. And raag is a concept, a group of swaras which are given to you, and you can weave anything in between that. Thumri Naina ji will now explain. But the basic thing is, if you know these basic things, then you can. There are two different forms. So, like Thumri, Dadra, Khyal, Tarana, even Dhrupad can come in one raag only. The Dhrupad also will sing the Yaman only, but with a difference of format. Khyal will be in Yaman, but difference of format. There will be Tarana also, but difference of format. So raag is the main concept, and the Khyal, Tarana, Thumri are the formats of presentation, with woven with the taal. Raag and taal together, combining, make Dhrupad, Khyal, Tarana, whatever it is. So these are formats. The way the raag is presented and the technique for presenting the different formats, that's where the difference lies actually. The different techniques. In Dhrupad you can't take murki, harkat, it has to be mean, only dhamak and alap. And the time cycles are also like in Chautala and in Dhamar. In Pakhawaj is played. Pakhawaj is played. And in Khayal, Teen Taal, you can sing in Jhaptal, you can sing in Iktal. The taals are all differ along with the format. Though not very much, but still there are specific taals for specific formats. And in Thumri, like in Khayal, Nina ji, aap is कौन से रखा आपका माइक तो है अच्छा हाँ है आपका माइक है सुनाई दे रही मैं ही भूल गई कि आपने दिया था इन थुमरी यू सी द फोकस ऑफ ख्याल इज इन द प्रेजेंटेशन ऑफ द रागा एंड द टेक्निकलिटीज ऑफ ख्याल गायकी That's boltan, taan, behlao, and things like that. But in Thumri, Thumri is also based on the raga, but it is, as we call it, Shringar Ras Pradhan, Abhinay Atmak Sangeet, where Shringar Ras, or we
which is one of the most important rasas of the non-rasas described in the Natyashastra. And it is the ras that depicts love in all its forms. From the sensuous, it has a very vast canvas. It expresses the human emotions, particularly of love, from the sensuous to the sublime. And the focus of the composition changes, because this is also classical music in which you are allowed to mix the ragas, and the beauty lies in the blending of ragas according to the words that and the meaning that you are expressing. And the focus of the whole presentation changes from the structure of raga to the varied human emotion. And that's why bol banana, or expressing a particular phrase in many different ways, is the most important factor of Thumri. And therefore, when we blend the ragas, then how that particular expression is expressed, and that's the artistry of a musician in expressing the lyric, depends. The artistry depends on how he is expressing the lyric, where he can blend many ragas, provided it adds to the beauty of the rendering. It is there that the delicacy of expression is very, very important here, much more than the expression of the raga. Mm-hmm. Whereas in khayal, the expression of the raga is more important, and here the expression of the lyric is very, very important. And that's why bol banana, the delineation of the bols with the tune of the song and the words, is are very, very important. Now, for instance, finding it very boring. Composition. Supposing I was singing a khammaj, I would sing the sa. The, but now, because it's you know, the weather is such, it's the monsoon, varsha. So I thought the best thing, the mishra pilu would be better. It's always called, it's either Mishra Khammaj ya Mishra Pilu, because there the base is the raga, it is based on a particular raga, but since the artist is at liberty to blend this raga with other ragas, that's why it's Mishra. And the beauty of the Thumri lies in the proper blending. Mm-hmm.
Thank you.
आगरा में एक झूला, क्योंकि ये भी बरसात की चीज़ अब कोई, क्योंकि देखिए जैसे मैंने कहा कि प्रकृति और संगीत ये चोली दामन का रिश्ता है, इसको हम लोग छोड़ नहीं सकते। और ख़ास कर ठुमरी में सावन, एक ठुमरी के अंदर भी कई तरह, जैसे कि होरी ठुमरी कहा जाता है जो होरी में गाई जाती है, और वर्षा में हम लोग शुरू करते ठुमरी, वो दादरा सावन जो है वो दादरा में नहीं गाई जाती, वो सिर्फ दीपचंदी ये चाँचर में गाई जाती सावन। और क्योंकि जिस वक्त नन्ही नन्ही बूंदें पड़ती हैं तो उस वक़्त जैसे कि आम के पेड़ के नीचे झूला पड़ते लोग इन्जॉय करते हैं, क्योंकि इतनी गर्मी के बाद, और इसमें लोग मंगल गाते हैं, क्योंकि सावन जो है वो आशा अभिलाषा की प्रतीक है, क्योंकि वो धरती का ब्याह, कि आसमान आकाश और धरती के साथ जो ये जो शादी होती है उसे फसलें, और जिस तरह के लड़की की शादी में लोग मंगल गाते हैं तो सावन में ज़रूर मंगल गाते हैं, इसीलिए ताकि धरती का भी रूप चढ़ता है हरियाली चारों तरफ, जैसे लड़की की शादी को जो उसको सजाते हैं तो वो उसके रूप से दुल्हन का रूप चढ़ता, इसी तरह धरती का भी रूप चढ़ता है, इसीलिए लोग ज़रूर मंगल गाते हैं और झूला डालते हैं, खुशियाँ मनाते हैं सावन में। तो एक झूला, और जब ज़्यादा बारिश होती जब भादों में, तब लोग बिरहा गाते हैं। एक्चुअली मैंने शुरू किया सावन की जगह बिरहा से, और दादरा उसे इसीलिए कहा जाता है, ताल के लिए नहीं, दादरा एक पर्टिकुलर शैली है जो जैसे द्रुत ख्याल है, ऐसे ठुमरी के बाद लोग दादरा गाते हैं, तो वो दादुर फ्रॉग, एक मेंढक को दादुर कहते हैं ना, और वो दादुर का चाल जो लय का जो लोच है उसको बरकरार रखते हुए उसके बोलों को बनाओ, तभी उसको दादरा कहते हैं। बोल है, धीरे धीरे झुलाओ सुकुमारी सियाहो, ये अवधि में है, ओह।
कुछ क्वेश्चंस कुछ ये ठुमरी का अंदाज तो यही है, इट्स मोर इमोशनल, और पूरब में ज़रा सादगी से गाते हैं कि रेट वो टेक्निकलिटीज़ कम दिखाते हैं बोलों के ऊपर, इसलिए पूरब अंग जो है बनारस लखनऊ से लेके बनारस बिहार अवध सब जगह, तो वो बोलों के ऊपर वो बोल बनाना यही इसी का महत्व है। इसमें क्या सम का ज़्यादा इम्पोर्टेंस रहता है? नहीं, लय का खेल ज़रा रिदम क्योंकि ये दादरा था ना, तो दादरा में वही जैसे कहना कि दादुर का चाल उसके लय के लोच के साथ साथ बोल बनते जाए और लय का मज़ा वो ऐसे चलता है। बस करें अच्छा आई टेल यू ना घरानाज हाउ घरानाज वर इवॉल्व्ड द जीनियस ऑफ अ पर्टिकुलर आर्टिस्ट यू सी द फ्रेशनेस दैट ही बिकॉज अगेन इट्स फ्रीडम एंड डिसिप्लिन एंड द फ्रीडम द फ्रेशनेस दैट द जीनियस ऑफ एन आर्टिस्ट brings to a style, and that's how gharanas evolved. And either the name of the gharana came either from the place from where that particular artist came from or the state where he was patronized. ye dono aur isme ya jaise aajkal aur to an artist jaise ab baap jo hai आपके बाप की प्रॉपर्टी ही, तो वो तो चाहेंगे कि मैं अपनी लड़की को ही दे दूँ और किसी को ना दूँ या लड़के को दे दूँ, क्योंकि इनकी जद्दी जायदाद जो है म्यूज़िक है, तो घराने की जो चीज़ है तो लोग संभाल के या तो बेटा हो या तो कोई शिष्य इस काबिल हो जो इस जायदाद को जो संभाल के रख सके। नहीं नहीं बंदिश स्टाइल उसकी अपनी देन से द इम्पोर्टेंस what the style that he has evolved, that's why some people that means they like alapi or the suri lapan, then that style develops particular taan patterns or particular taans unhone evolve kiya, so on that pattern fresh taans have style ha extra rhythm. Kisi ke gayaki mein kuch speciality hai, kisi ke kuch hai, to gharane aise bane hain. Aur gharana doesn't mean कि खाली कि मेरे बाप दादा का ही था, तो चाहे हम आजकल ख़ास कर कि करनी का ज़माना है, जो करेगा वही पाएगा, वो पहले भी वही था मगर लोग उसको मतलब मिसयूज़ करके कि ये नहीं किसी के अगर वही कि सिर्फ उसने तो ऐसा गाया था कि अपनी कुछ मेहनत नहीं करी तो उसको बिगाड़ के गा के बोला कि हम ये हमारे घराने में ऐसे ही लोग गाते थे तो हम इसको इसी तरह ही गा रहे। और घराना एक दो से नहीं बनता है, हाँ कम से कम 6-7 पीढ़ी चले या कुछ चले तो वो है, मतलब सही मानू घराना इसको वो है, और एक वो है कि घर आना और घराने के लोगों को तो घर तो जरूरी वापस आना चाहिए। अब जो घर से निकले तो घर अगर ना लौटे तो फिर के बाद क्या हुई? वो ही तो है मेरे घर आना, मेरे घर आना, लेकिन वो मेरे को हटा के कहते सिर्फ घर आना। और एक्चुअली इट इज रियली द जीनियस ऑफ एन इंडिविजुअल आर्टिस्ट व्हिच इज ब्रॉट अबाउट दीज डिफरेंट घरानास, एंड खाली दैट यू आर ग्रैंडसन ऑफ सो एंड सो और सन ऑफ सो एंड सो, एंड इफ यू डोंट सिंग और डोंट प्ले एंड डोंट कीप अप द ट्रेडिशन तो वो घराना कैसे रहेगा? करनी का ज़माना है। बिल्कुल, बाप अच्छे थे, दादा अच्छे थे, मैं मतलब कुछ नहीं हूँ क्या है तो फिर उनका नाम लेके ही थोड़े ही लोग कहेंगे जरा क्या आप भी सुनाओ, तो वहाँ जीरो ही मामला है तो फिर कैसे बात बनेगी? वो घराना बस ठीक है नाम का रहेगा। नहीं शिष्य नहीं, शिष्य के पास बड़े बेशक जाए मगर शिष्य भी तो वैसे हो, और गाना बजाना आजकल लोग जैसे पूछते हैं, मैं तो हमेशा समझती हूँ अपने के
सीखना तो ज़रूर चाहिए, मगर गाना बजाना सिखाया नहीं जाता, सीखा जाता है, सीखा जाता है। स्पून मतलब स्पून फीडिंग से नहीं हो सकता है कि ये इसको स्पून फीड कर लिया, क्योंकि उसमें इतना तीन चार चीज़ों की ज़रूरत होती है एक्चुअली। एक तो कुदरत की देन, गॉड्स गिफ्ट नहीं हो तो कुछ भी नहीं कि जिसके अब, और उसके साथ साथ अच्छी मतलब तालीम अगर हो और रियाज करनी है उसको खूब मांजो, उसको करो, और एस्थेटिक सेंस टू सी व्हाट सूट्स योर ओन पर्सनैलिटी एंड योर ओन वॉइस, बिकॉज एवरीबॉडी कैन नॉट यू नो सिंग और प्ले और एवरीथिंग एग्जैक्टली द सेम, क्योंकि हमारे म्यूजिक में इम्प्रोवाइजेशन एंड ईच इंडिविजुअल आर्टिस्ट की एक देन होती है, तो इसीलिए वन हैज़ टू हैव द सेंस टू नो कि व्हाट सूट्स मी, लाइक इन यू नो व्हेन इफ यू आर अ वेल ग्रूम्ड वेल ड्रेस्ड पर्सन यू वुड ऑलवेज नो विच कलर सूट्स यू एंड यू वुड लाइक टू वेयर और विच हेयर स्टाइल। म्यूजिक में भी ये बात होती है कि जो चीज़ जिसकी पर्सनैलिटी को सूट करे वो उसी तरह अपने म्यूजिक को भी वो उस तरह वो प्रेजेंट करें। जिस चीज़ को जिसको पसंद हो, जिसकी रूह जिस तरफ जाए, और ठुमरी भी लोग बिना सीखे हुए जो गाते हैं तो उनमें वो बात नहीं आती है, क्योंकि इसमें भी बहुत तालीम की ज़रूरत, और पहले क्लासिकल म्यूजिक जो नहीं सीखते उसे ठुमरी कभी नहीं गा सकता, क्योंकि वो मसाले इन्ग्रीडियंट्स जो है ना वो तो पहले आपको सब सीखना पड़ेगा ना, चलना पड़ता है। इसमें भी ठुमरी में भी यही, ठुमरी में भी यही चाहिए, पहले गायकी चाहिए, पहले उसकी समझ चाहिए। मिनिमम 10 इयर्स ना सीखे तो कोई नहीं। हाँ, शुड स्टार्ट यंग टू बी अ गुड परफॉर्मर, क्योंकि रियाज करने की जो उम्र होती है ना, जिस वक्त गले में ढांचे पड़ते हैं, तो उस वक्त वो अगर ना पड़े फिर बाद में बहुत मुश्किल से। नहीं, उनको तो बेचारी नौकरी मिल जाए या किसी को, और आजकल तो थोड़ी बहुत तालीम लेके पीपल बिकम दे स्टार्ट टीचिंग पीपल, और इसीलिए अच्छी तालीम नहीं मिलती करके वो परफॉर्मेंस। हाँ, इट्स अ वेरी गुड थिंग इन द सेंस के अवेयरनेस आ जाए, पीपल शुड रियलाइज कि एवरीबॉडी कैन नॉट बी अ परफॉर्मर, बट दे शुड ओनली लर्न टू अप्रिशिएट, उसमें से पता हो कि ये राग क्या है, अवेयरनेस टू बी गुड लिसनर्स। इंस्टीट्यूशंस में तो गुड लिसनर्स बन सकते हैं बट नॉट गुड परफॉर्मर्स, बिकॉज रियाज इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, एंड अगर ये पलटे लिख जाओ घर में रियाज करके चले आओ सुनाओ तो इट्स नॉट, यू गॉट टू। और घरानेदार क्यों लोग ये कहते हैं, द एनवायरनमेंट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, यू मस्ट नो व्हेन यू आर प्रैक्टिसिंग विथ योर गुरु कि तुम्हारे जो नुक्स है उसको पॉइंट आउट वो कर दें कि योर प्रैक्टिस इज़ रॉन्ग, यू गॉट टू सॉर्ट ऑफ प्रैक्टिस दिस वे, ये सही ये गलत। और इसीलिए जो बहुत मुश्किल स्टूडेंट्स के लिए होते ना कि घर में फिर एनवायरनमेंट नहीं होते और टाइम नहीं, और आजकल तो जैसे एकेडमिक एजुकेशन में भी बेचारों के घर में होमवर्क मतलब वहाँ कुछ नहीं, इतना होमवर्क बुक्स लेके छोटे छोटे बच्चे चले आते हैं तो पढ़ाई में तो उनको फिर म्यूज़िक सीखने का टाइम कहाँ। और आजकल इसीलिए थोड़ा सा सीख के दे ऑल, मैं रेडियो से कब गाऊँगा, मैं टेलीविज़न में कब, दे वॉन्ट टू अपीयर, बट देन इट्स सॉर्ट ऑफ वेरी शॉर्ट लिव्ड। क्वान्टिटी एंड अवेयरनेस, क्वान्टिटी बहुत बढ़ गई है मगर क्वालिटी इज सफरिंग। क्लासिकल सिंगिंग में आवाज़ की मिठास का कितना इंपॉर्टेंस रहता है, क्योंकि उस्ताद फैयाज खान जैसे भी लोग हैं जिनकी आवाज़ की क्वालिटी का कोई खास नहीं है, सिर्फ मतलब इसलिए कि सिर्फ की पकड़ बहुत क्लासिकल में तो वो है। नहीं, स्वीटनेस इज़ नॉट द, बट उसमें फैयाज खान साहब कैसे वो एक्सप्रेशन भी डालते थे उसी आवाज़ को, आमिर खान साहब अपने आवाज़ को कितनी खूबसूरती से, उनके भी आवाज़ काफ़ी भारी और मोटी, बट ही हैड दैट एस्थेटिक सेंस टू रियलाइज व्हाट सूटेड हिज वॉइस, तो उन्होंने अपने म्यूज़िक को उसी तरह उन्होंने ढाला जो उनको जो चीज़ उनको सूट करता है, दैट इज़ वही तो द जीनियस फॉर म्यूजिशियन,
Classical music can only teach you the technique, but your own aesthetic sense has to. A good voice, of course, is an asset. Jiski voice nahi, uske liye bahut mushkil. That is definite. Shall we order dinner? क्या टाइम है सर? खाना मंगा पाँच मिनट विल यू पास देम वी ट्राई टू यू नो सर इन एन इनफॉर्मल वे Please ask any question. Any clarification, any question. At least I have the patience to listen at least a little bit of classical music. हाँ वो it's a very good program. तो frankly हम जो है radio तो on होता है लेकिन समय लग गया. अब कल से हम मिलेंगे. कल से आएगा सीएम जी लोग. क्या बात है? ये ICCR ने खैर अच्छी चीज़ शुरू की बिकॉज पर्टिकुलरली आप लोगों के लिए बिकॉज रियली द फ्यूचर ऑफ आर कल्चर डिपेंड्स ऑन द पीपल हु आर गोइंग टू रन द गवर्नमेंट एंड प्रेजेंट आर कल्चर टू अदर कंट्रीज़.